ए भाई, आज तो मेरी लॉटरी लग गई। आज जब मैं घर पे बैठे बैठे बोर हो रहा था तभी मेरी नजर इस पैरेट बैंक पे पड़ी और उसमें से निकले पूरे 600 रुपए। तो मैंने सोचा क्यों ना कुछ यूनिक मंगाया जाए। तो आज मैंने मंगाया है 1 रुपए का ऐसा कॉइन जो कि लॉन्च हुआ था 1997 में, क्योंकि तब हुए थे सिल्वर जेल को बने पूरे 100 साल। ए भाई, ये बॉक्स ओपन क्यों नहीं हो रहा है? लगता है अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, जल्दी से कर दो यार। तो ये रहा वो कॉइन जो कि दिखता है कुछ ऐसा, जिसके पीछे पे है सिल्वर जेल और आगे पे है 1 रुपए का लोगो।